हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं टेक्निकल अमित अहलावत। तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए रेडमी 6 है, जो काफ़ी अच्छा मोबाइल है और काफ़ी बढ़िया होने वाला है आपके लिए। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे आपको। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलते रहें। हम आपके लिए लेके आए हैं रेडमी का 6 ए और काफ़ी अच्छा मोबाइल है, काफ़ी कम दामों में। तो आइए हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। इस सील को ओपन करने के बाद देखते हैं हमें मोबाइल कैसा दिखता है। तो कुछ ऐसा दिखता है हमारा मोबाइल, और बैक से देख लेते हैं कुछ ऐसा मोबाइल, और इसका कैमरा कुछ ऐसा है। काफ़ी बढ़िया मोबाइल है। इसको हम साइड में रख देते हैं और देखते हैं। ये कुछ मैकबुक दी गई हैं, इसे भी हम साइड में रख लेते हैं। और ये दिया गया है आपको एक क्विक चार्जर, जो काफ़ी अच्छा है, और इसको हम साइड में रख देते हैं। और देखते हैं इसके बाद दी गई है आपको एक डाटा केबल, जो काफ़ी अच्छी है। और देखते हैं क्या दिया गया है बॉक्स में। ये दी गई है सिम इजेक्टिव पिन। और बैक से देख लेते हैं कैसा है हमारा मोबाइल। और इसकी हम पोली को उतार लेते हैं, और हमारा मोबाइल कुछ ऐसा दिखता है। हम इसका स्विच ऑन कर लेते हैं। स्विच ऑन करने के बाद हम देखते हैं, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। हम इसके skip कर देते हैं वीडियो को। तो हम देखते हैं आगे स्टेप इसके फॉलो कर लेते हैं। तो कुछ स्टेप दिए गए होते हैं, तो हम स्टेप को फॉलो कर लेंगे। स्टेप को फॉलो करने के बाद हमारा मोबाइल कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी हम स्टेप फॉलो करते हैं। तो थोड़ा समय लगेगा स्टेप फॉलो करने में। हम वीडियो को फास्ट कर देंगे। तो देखते हैं गूगल सर्विस को भी चेक अगेन कर देंगे। मोर एक्सेप्ट। तो अभी हम सिंपल सिंपल सा कर लेते हैं। तो हमारा मोबाइल हो चुका है कंप्लीट। थोड़ा ये से लास्ट वाला कंप्लीट कर लेंगे हम। तो इसको कंप्लीट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो देख देखें फ्रेंड, हमारा मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। कैमरा भी काफ़ी अच्छा है इसका, और काफ़ी बढ़िया है। और इसका स्पीकर दिया गया है पीछे, देख सकते हैं आप। और कैमरा वगैरह, हेडफोन जैक, जो काफ़ी अच्छा मोबाइल है और काफ़ी बढ़िया है। तो हम देखते हैं इसको कंप्लीट करने के बाद। तो हमारा मोबाइल कंप्लीट होने वाला है। हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो गो इट पे क्लिक करते हैं और सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में अबाउट फ़ोन में जाने के बाद हम देखते हैं 2 GB रैम और 16 GB इंटरनल।